दिखते कहाँ चढ़ गया। अरे हाँ जी, गुड मॉर्निंग भैया, इन्हें पड़ गई फ्री की रोटी खाने की आदत। फिर मेरे बाप ने मेरे को बोला कि तू हराम की रोटियां खाता है यहाँ पे बैठ के। कैसे कह रहा है तू मेरे को? औकात है तेरी मुझे पालने की? देखो मम्मी मोमोज खा रही है, ये अरे ना मानेगा। 5 लगा दो, हरी चटनी ज्यादा डाल देना। भाई साहब बड़ी शांति से बैठा है, पता नहीं कुछ चक्कर है कुछ है। लो चढ़ गया। भाई एक बार हाथ में आ जाए तो भाई क्या करूं मैं, इसका सारे दिन खाने खाता रहे। भूख लगी है तो रेस्टोरेंट में जाओ ना, ये खा लो मेरा। किस्मत के भरोसे इन्हें खिलाऊंगे मोमोज। घर से बाहर निकाल दो इन्हें। बाबू आप क्लियर कर लो यार, आप कट टू कट क्यों नहीं बात करते?